हेलो दोस्तों, आज आपके सामने ले आए हैं मोबाज पैडलॉक्स। ये बहुत ही अच्छे लॉक होते हैं। इनको आप कहीं भी लगा सकते हैं, घर में, दुकान में। बहुत ही अच्छे अपने आप में जाने माने लॉक हैं मोबाज। बशर्ते इसका ऐड आपको हो सकता है टीवी में ना मिले, लेकिन अपने आप में क्वालिटी मेडेड लॉक कहलाते हैं ये मोबाज पैडलॉक। इनकी पूरी श्रृंखला आपके सामने आज दिखाई गई है। आज हम लोग इसको अनबॉक्स करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। चलिए हम लोग शुरू करते हैं। सबसे पहले हमारे पास लॉक है 40 mm का 5 लीवर पैडलॉक। ये मोबाज चैम्पियन नाम से आता है। 5 लीवर है, 40 mm पैडलॉक। इसकी MRP 92। इसको हम लोग अनबॉक्स करते हैं। बहुत ही अच्छा पैडलॉक है, राउंड शेप में। साइकिल इसका 40 mm का है। मोबाज चैम्पियन नाम से जाना जाता है। सिंगल लॉकिंग सिस्टम है। सिंगल लॉकिंग मैकेनिज्म पर ये काम करता है। मोबाज चैम्पियन नाम से बहुत ही अच्छा लॉक है। आप लगेज वगैरह में इसका उपयोग कर सकते हैं। अगला हमारे पास है मोबाज चैम्पियन। ये 54 mm का है, 6 लीवर पैडलॉक। ये उससे हैवी है। इसकी MRP 150। इसको हम लोग अनबॉक्स करते हैं। ये 3 की कम्बिनेशन में, इसमें 2 की ही दिया हुआ है। इनके 40 mm और 54 mm में 2 की ही दिया जाता है। 2 की कम्बिनेशन में है। मोबाज चैम्पियन 54 mm 7 लीवर 6 लीवर पैडलॉक। ये भी सिंगल लॉकिंग सिस्टम मैकेनिज्म पे काम करता है। इसका साइकिल 54 mm का है। अगला लॉक हमारे पास है मोबाज फैनाटोम 7 लीवर 50 mm। ये आपका बहुत ही अच्छा लॉक है। मोबाज फैनाटोम नाम से है। ये 3 की कम्बिनेशन में है। 7 लीवर राउंड शेप में। और इसके साथ क्या है, 50 mm की इसकी साइकिल है। आप कहीं पे यूज कर सकते हैं इसको। मोबाज फैनाटोम 7 लीवर स्टील बॉडी में 3 लेयर मैकेनिज्म पे काम करता है ये। अगला लॉक हमारे पास है 55 mm 7 लीवर डबल लॉकिंग सिस्टम। मोबाज क्लासिक नाम से ये मार्केट में मिल जाएगा आपको। थ्री की कम्बिनेशन में है। राउंड शेप में। बहुत ही अच्छा लॉक। 55 mm का साइकिल है इसका। डबल लॉकिंग सिस्टम है, दोनों तरफ नॉब है।
अगला लॉक है हमारे पास 65 मोबाज क्लासिक 7 लीवर सिक्योरिटी पैडलॉक। ये हमारा 297 MRP में है। इसको हम लोग अनबॉक्स करते हैं। इसके साथ एक छल्ला भी दिया गया है आपको, जो मोबाज ज़बरदस्त, यानी जब ये ज़बरदस्त लॉन्च नहीं हुआ था तब ये छल्ला सभी लॉकों के साथ प्रोवाइड किया जाता था। एडवर्टीजमेंट मोबाज क्लासिक 7 लीवर 65 बहुत ही हैवी लॉक है। 65 की इसकी राड है, राउंड शेप में है, 3 की कम्बिनेशन में है। बहुत ही अच्छा लॉक। कोई भी लॉक आपको मार्केट में नहीं मिलता है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। अगला लॉक है हमारे पास मोबाज क्लासिक SR55 7 लीयर लॉन्ग साइकिल। कहीं कहीं ऐसी प्रॉब्लम आ जाती है कि वहाँ पर छोटा साइकिल काम नहीं करता है, तो वहाँ पे लॉन्ग साइकिल लगाया जाता है। ये 55 mm की इसकी राड है, डबल लॉकिंग सिस्टम है और 3 की कम्बिनेशन में है। 3 लेयर मैकेनिज्म पे ये काम करता है। स्टील बॉडी, राउंड शेप। बहुत ही अच्छा लॉक है। अगला लॉक है हमारे पास मोबाज प्रीमियम, बहुत बेहतरीन लॉक, स्क्वायर शेप में, 409 MRP में, बहुत बेहतरीन लॉक। इसे हमें अनबॉक्स करते हैं। ये मोबाज प्रीमियम नाम से आता है। 60 mm 7 लीवर डबल लॉकिंग सिस्टम मैकेनिज्म पे काम करता है। इसके साथ भी एक छल्ला दिया गया था मोबाज ज़बरदस्त का। मोबाज प्रीमियम 7 लीवर, बहुत ही बेहतरीन लॉक, स्क्वायर शेप में, बहुत ही हैवी ड्यूटी लॉक है। कहीं भी दुकान, सटल, घर, मेन डोर, कहीं भी उपयोग कर सकते हैं। वाओ, बहुत ही अच्छा लॉक, डबल लॉकिंग सिस्टम। बेहतरीन लॉक। थ्री की कम्बिनेशन में दिया गया है ये लॉक। 7 लीवर है, बहुत ही हैवी ड्यूटी है, डबल लॉकिंग सिस्टम। आप देख सकते हैं कितना बेहतरीन पीस है। स्टील बॉडी, हेक्सा ब्लेड से इसे काट नहीं सकते क्योंकि इसकी जो साइकिल है वो हर्डेंट है। अगला हमारे पास है 70 mm का 7 लीवर पैडलॉक, इसी का हैवी वर्जन। इसके साथ भी की दिया गया है। बहुत ही बेहतरीन लॉक, गोडाउन, शॉप, कहीं भी उपयोग कर सकते हैं इसे। आप देख सकते हैं कितना हैवी है। बेहतरीन क्वालिटी का लॉक। अगला लॉक हमारे पास है मोबाज ज़बरदस्त। पिछले वीडियो में हमने इसके बारे में बताया था। 8 लीवर डबल हैवी ड्यूटी मोबाज ज़बरदस्त, जैसा इसका नाम वैसा ही इसका काम। 8 लीवर में है और इसका साइकिल हर्डेंट है। हेक्सा ब्लेड किसी से भी कट नहीं सकता। स्टील बॉडी, 8 लीवर पर काम करता है। और सबसे बड़ी बात कि ये पिन लॉक ना हो करके ये आपका दिया गया है हाई सिक्योरिटी पैडलॉक।
ये बॉल लॉकिंग सिस्टम होता है। देखिए इसमें एक बॉल दी गई है, आप देख सकते हैं इसमें एक बॉल दी गई है। देखिए बॉल दी गई है, इसमें बॉल लॉकिंग सिस्टम होता है। डबल बॉल लगी हुई है इसमें, बेहतरीन लॉक। एक बार लगाइए और लगाकर भूल जाइए। बहुत ही बेहतरीन लॉक। 70 mm की इसकी रॉड है। साइकिल यू शेप का साइकिल आपको दिख रहा होगा। आपका ये वीडियो हमारा कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। कोई भी लॉक आपको नहीं मिलता है या फिर किसी लॉक के बारे में आपको जानकारी चाहिए तो आप कमेंट ज़रूर करें। हैवी ड्यूटी के लिए आप ये लॉक ज़रूर यूज कर सकते हैं। थैंक यू दोस्तों।